Vande Guru Pada Dandam Bhakta Vinda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Vande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Vande Radhika Charanodayam Gopijano Samayuktam Vrindavanam Manoharam Patitanang pavane bhavishna vibhyo namo namah Mukhaṁ karoti vācāḥ pangum langhaitagirim Yat kipātam ahaṁ vande paramānanda madhavam Vrindāvai tulsidevvai piyāvai kesavasya Śrīna bhakti pade devi satva bhattvai namo namah Nārāyana namaskritta naraṁ caiva narottamam Devin Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudira Sankirtane Krishna Kathopadesh Gauriya Patrasya Prakashanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukto Bhakti Pramodaksha Jagodvaranya Deyam Sada Paribhavagna Madhitmavishta Deham Tirthaspadam Siva Virenchanutam Saranyam Vyutatiham panatapad bhavad diputam bande mahapurusate charanar vindam yat pada pallavan kachandamani chataya bispuriji tokimapigabhavadushva darshi purnanuragra sasagra saramurti saradhikamai kada kipam karoshi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavinda Sri Krishna Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujo kanaka budato Sanketanai kavitaro kamala yatakshu Vishambaru vijavaru yugadharma palo Bande jagat priyakaro Karuna Bhaktaru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Nama Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupen Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tavam Bhagam Narayuno Priyamananga Madhapaharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatam Vagi Shajushya Vadane Lakshmir Yasya Chavakshashi Yasyaste Hidaya Sambhi Tvam Nishinga Mahambhaji Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Acharya Mam Bijaniyat Nava Mannet Karichit No marto buddhya asuyet sarva deva mayo guru. Acharya mang vijaniya nava mannet karhichit. Acharya mang vijaniya nava mannet karhichit. No marto buddhya asuyet sarva deva mayo guru.
Gauriya Goshtipati, Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur, Prabhupada, Jagat Guruji ne bataye, main usi guru charan ka charan, usi guru charanon mein atma, apna atma nivedan karne ke liye sochunga, jo guru mere ko 100 में 100 प्रतिशत मंगल का विधान कर सके। गौरीय गोष्ठीपति श्रीशिला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी नगर प्रभुपाद जगत गुरु जी ने बताए, मैं उसी गुरु चरण पे अपना आत्मनिवेदन करने के लिए तैयार हूँ जो मेरा शत 100 में शत प्रतिशत मंगल करने का प्रतिज्ञा करे, मंगल दे सके। मैं कोई कच्चा गुरु का चरण में आत्मनिवेदन करने के लिए तैयार नहीं हूँ, क्योंकि इसमें अमंगल ही अमंगल, उल्टा फल मिलेगा। अब प्रश्न आता है, वास्तव गुरु कैसे मिले, कैसे हम समझे कि पक्का गुरु है ये कच्चा गुरु है, ये कैसे समझ। हर वक्त ऐसा किस्म का क्वेश्चन आते रहते हैं, महाराज कैसे समझे ये कच्चा गुरु है कि ये ठगी है, ये पक्का गुरु है, कैसे समझे। प्रभुपाद कह रहे हैं जे अगर मैं सिंसियर हूँ, मेरा अंदर में कोई कपट भाव नहीं है, प्रभुपाद कह रहे हैं अगर मैं निष्कपट हूँ, मेरा अंदर में बिल्कुल कोई कपट भावना नहीं है, मैं सिंसियर हूँ, मैं दिल से चाहता हूँ हमारा बीरा पार हो जाए, अगर 100% मैं हृदय से ये प्रार्थना करते रहता हूँ कि ठाकुर जी मेरा बीरा पार कर दो, एक गुरु जी मिला दो जिसका चरण में मैं अपना तन मन धन जीवन यौवन सब कुछ हम दे दें, काय मन वाक्यो बाजी लगाकर गुरु चरण का सेवा करेंगे। गुरुचरण सेवा में ऐसा भाव कभी नहीं होता, मैंने काफ़ी गुरु सेवा कर लिया, अब तो रिटायरमेंट है मेरा। गुरु सेवा में कोई रिटायरमेंट बोल के कुछ नहीं है, गुरु सेवा चलता है, जितना कर सके जीवन जौवन सब दे के उतना ही अच्छा है, नहीं तो भगवान मिलना संभव नहीं है। अक्सर ये क्वेश्चन आते रहते हैं, महाराज कैसे समझे कि कोई पक्का गुरु है कि कच्चा गुरु है। प्रभुपाद कह रहे हैं ठीक है, ये प्रश्नों का करने का पहले हम आपको पूछूं, आपका हृदय में कितना गुरु प्राप्ति करने के लिए आपका अंदर कितना चाहत है, पक्का बताओ, छाती ठोक कर बताओ कितना। अगर अंदर में ये हमारा जीवन जिंदगी को जिंदगी का मंगल प्राप्ति करने के लिए चरम मंगल प्राप्ति करने के लिए अगर महाराज मेरा दिल में कोई इच्छा नहीं है, कोई चाहत नहीं है, तो बिल्कुल कभी भी मेरा सदगुरु नहीं मिल सकता। प्रभुपाद जी कहते थे जो जैसा है उसको ऐसा ही गुरु मिलता, जो कपट है कपट गुरु मिलता, जो पक्का गुरु चाहता है, जो सिंसियर है उसको सिंसियर गुरु मिलता, जो कर्मी है वो कर्मी गुरु मिलता है, जो ज्ञानी है ज्ञानी है वो ज्ञानी गुरु मिलता है, जो ज्ञान में आस्था रखने वाले जो हैं वो उसको ज्ञानी गुरु मिलता है, कर्म गुरु ज्ञान गुरु, किसी को ध्यानी गुरु मिलता है, ध्यान जमा के बैठा है। बाजार में बहुत सारे गुरु हैं, चीटिंगबाजी गुरु, कर्मी गुरु, ज्ञानी गुरु, बहुत सारे, ऐसा कोई नहीं है कि गुरु नहीं मिलेगा, लेकिन सदगुरु मिलना बड़ा मुश्किल है, बड़ा आसानी से सदगुरु नहीं मिलता है, अहो भाग्य से सदगुरु मिलता है। गुरु जी प्रभुपाद जी कह रहे हैं अगर मेरा अंदर में 100% सिंसियरिटी है, मैं चाहता हूँ कि मेरा बेरा पार हो या ठाकुर जी इसी जन्म में, तो ज़रूर मेरे को सदगुरु मिलेगा। क्योंकि बलदाव जी नित्यानंद जो है, क्योंकि बलदाव नित्यानंद जी
गुरु मिलाने के लिए गुरु रूप बलदेव नित्यानंद जी गुरु मिलाने के लिए सदगुरु का बेस बनाकर हमारा सामने पहुंचते हैं। सो गुरु मिलेगा नहीं ऐसा कोई बात नहीं। मंगल मैं प्रथम भले भजन राज्यों का जीवन जिंदगी में भजन का पहला रास्ता है अदौ गुरु पदाश्रय। सदगुरु का पदाश्रय करना ये सबसे बेसिक चीज है। अदौ गुरु पदाश्रय ऑफकोर्स सदगुरु पदाश्रय के पहले एक चीज होता है अदौ श्रद्धा एट ऑल श्रद्धा गुरु वैष्णव शास्त्रों वाक्यों में विश्वास ये होना जरूरी है। इसीलिए बोला आदौ श्रद्धा ततो साधुसंग अथ अनत्व निवृत्ति भजन क्रिया अथ अनत्व निवृत्ति साथ निष्ठा रुचिस्ततः ऐसा भजन का प्रोसीड्योर है तरक्की धीरे धीरे। सभी भगवत इच्छा मेरा कर्मफल के अनुसार मेरे को गुरु मिलते रहते हैं ऐसा कोई बात नहीं। भाग्यों का अनुसार अपना तकदीर जैसा जैसा संस्कार है जैसा जैसा हमारा स्थिति है उसी का अनुसार गुरु मिलता है। कभी विषय गुरु मिलता है कामुक गुरु विषय गुरु हैं कर्मी गुरु ज्ञानी गुरु हैं इससे ठगी गुरु ऐसा ही मिलता है। क्या करें जिसका जिंदगी है। यदि अगर बहुपत कहते हैं यदि अगर निष्कपट रूप से शरणागत होकर हम बल्लाव जी के चरण में प्रार्थना करे मेरे को गुरु मिला दो दाऊ भैया दाऊ जी मेरे को मिला दो सत्य सत्य सदगुरु अनुसंधान अगर हमारे जिंदगी में है अगर सच्चा सच्चा गुरु अनुसंधान का भाव मेरा दिल्ली में मेरा जीवन में है तो यकीन मानो जरूर सदगुरु मिलेगा ही मिलेगा जरूर। इसीलिए प्रभुपाद अक्षर चैतन्य चरितामृत से एक श्लोक बताते थे ब्रह्मांड भ्रमित कुनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे भाई भक्तिलता बीज। अभी भक्तिलता बीज के बारे में भी जीव तत्व चर्चा करते समय इस विषय में बहुत सारी चर्चा हो चुका। अभी एक शब्दों में मैं बताना चाहूँ कि ये जो भक्तिलता बीज ये क्या है जो गुरु वैष्णव को देख के उसका इतना पवित्र जिंदगी देख के हमारा अंदर में भी गुरु जी का माफिक भगवान का सेवा करने के लिए जरा सा इच्छा पैदा हो जाए इसी को बीज बोलता है भक्तिलता बीज। उसका आचरण उसका आदर्श इसका सेवा का भाव गुरु जी का देख के मेरा अंदर में भी भाव आता है मैं भी थोड़ा सेवा करूँ इच्छा। ये एट ऑल द डिजायर टू सर्व भगवान गुरु वैष्णव इसी का नाम है भक्ति लता बीज। एक क्रिपर है लता है लता सपोर्ट चाहिए लता कभी बिना सपोर्ट ऊपर जाएगी नहीं लता कैसे जाएगी। इसीलिए जब ही लता वृक्ष है उसके लिए सपोर्ट चाहिए। इसीलिए भजन राज्य में फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड एंड भी नहीं है इन्फिनिटी पीरियड एंड कैसे इस शरीर का एंड हो जाए भजन तो चलते रहेगा। सो फ्रॉम द स्टार्टिंग फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग शुरुआत से लेकर हर वक्त गुरु वैष्णव का सहारा लेकर गुरु वैष्णव का सहारा लेकर गुरु वैष्णव का कृपा लेकर हर वक्त गुरु वैष्णव के संग में हरि कीर्तन हरि कथा और सेवा करते रहो यही है। हर वक्त गुरु वैष्णव संग एक पल भर के लिए गुरु वैष्णव का संग अगर छोड़ दिया विद इन दैट गैपिंग वो गैपिंग माया देवी के लिए काफी है। माया देवी घुस पड़ेगी और आपको लात मार के भजन से फेंक देगी। हाँ इसलिए भजन राज्यों में शुरुआत से लेकर हर वक्त कृपा का जाचना कृपा करो दया करो मैं मरते जा रहा हूँ दया करो बचा लो ये है भजन। भजन ये ना अरे बहुत देखे हैं हमने कर लिए भजन हैं दो चार लेक्चर भी मैं देना जानता हूँ
अखबार में आ जाएगा, इधर उधर आ जाएगा, ये भजन नहीं है, ये भजन का बातें नहीं है भाव। पोपाद अक्सर कहते थे हरि कथा में, ब्रह्मांडो भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे पाए भक्ति लता बीज। हैं कृष्ण यदि कृपा करें कोनो भाग्यवानी गुरु अंतर्जामी रूपे सिखाए अपने, हैं गुरु रूप में भक्ति लता बीज दें, मंत्र मिल जाए, हरिनाम मिल जाए, मैं भजन करते रहूं, और कृष्ण यदि अगर चाहे, कृष्ण यदि अगर चाहे कोई भाग्यवान को कृपा कर सकता, क्योंकि अंतर्यामी रूप में हृदय में बैठा हुआ है गुरु, अंतर्यामी चैत्य गुरु रूप में हृदय में बैठा हुआ है, और अपने आप अच्छा बुरा ये ठीक नहीं है, ये उचित नहीं है, ये करने से भक्ति का नाश है, गुरु जी को ऐसे सेवा कर, चैत्य गुरु रूप में अंतर से गुरु अंतर्यामी रूप में सिखाए आपने, ये अत्य अंतर अंतर से ही उत्तर आएगी। हाँ गुरु कृष्ण रूप हम, गुरु कृष्ण रूप हम शास्त्र प्रमाणे, गुरु कृष्ण रूप हम शास्त्र प्रमाणे, शास्त्रों का प्रमाण के अनुसार आचार्य जो माम बिजानियत भगवान बोला है, तो गुरु और कृष्ण महिमाए गुरु कृष्ण एक करी मानो, गुरु कृष्ण रूप हम शास्त्र प्रमाणे, गुरु रूपे कृष्ण कृपा करें भक्तों ज्ञान। जब भी भगवान गुरु एक है, अभिन्न है, साक्षाधरित समस्त शास्त्र उक्तस्तता भगवत विशद भी किंतु पुपुर्ज प्रिय वतस्व वंदे गुरु शिचरण। तो गुरु कृष्ण गुरु रूप धारण करके बद्ध जीवों का मंगल साधन, गुरु रूप पकड़कर कृष्ण कृपा करते रहते हैं, हर बद्ध जीव जो सिंसियर है चाहता है लोग कृपा करते हैं, गुरु रूपे कृष्ण कृपा करें भक्त। तो कृष्ण का कृपा गुरु रूप गुरु के द्वारा मेरा हृदय में पैदा होता। यद्यपि अमर गुरु चैतन्य दास मैं जानता हूँ कि मेरा गुरु चैतन्य देव का दास है, यद्यपि अमर गुरु चैतन्य दास तथापि जानियामि तहार प्रकाश। यद्यपि मैं जानता हूँ मैं गुरु जी चैतन्य महाप्रभु का प्रकाश विग्रह है, लेकिन ये मैं मानता हूँ कि ये ही हमारा गुरुजी तथापि जानियता इसका मेरा गुरुजी चैतन्य महाप्रभु का दास है, मैं जानता हूँ कि ये प्रकाश विग्रह है चैतन्य महाप्रभु का। यद्यपि हमार गुरु चैतन्य दास तथापि जानिए अमी तहार प्रकाश। शिक्षा गुरु के तो जानिए कृष्ण स्वरूप, शिक्षा गुरु जो है कृष्ण का स्वरूप है, अंतर्यामी भक्त श्रेष्ठ दुरूप। शिक्षा गुरु के तो जानी कृष्ण स्वरूप, शिक्षा गुरु कृष्ण स्वरूप और अंतर्यामी रूप में अंदर में भगवान है, और भक्त श्रेष्ठ रूप में भी आता है। जीवे साक्षात नहीं ताहे गुरु चैत्य रूपे, चैत्य गुरु का रूप धारण कर जीव का सामने साक्षात भगवान नहीं है लेकिन अंदर में है। जीवे साक्षात नहीं ताहे गुरु चैत्य रूपे, चैत्य गुरु रूपे शिक्षा गुरु हन कृष्ण महंत स्वरूपे, मेरे को सिखाने के लिए गुरु जी इस जगत में भगवान गुरु का रूप पकड़ आते हैं, और ये बड़ा अनोखा चीज है, असंभव, इसको अनुभव करना चाहिए, नहीं तो ये हमारा श्री कृष्ण भगवान का अंतिम शिक्षा, ये जो हमारा भगवान का भगवान चैतन्य भगवान कृष्ण का उद्धव का प्रति अंतिम उपदेश, ये बड़ा अनोखा चीज़ है। तो यहाँ कृष्ण स्वयं गुरु का रूप पकड़ कर, स्वयं गुरु कृष्ण यहाँ जो है कृष्ण स्वयं गुरु है, उद्धव जी महाराज को उपदेश दे रहे हैं। काल चर्चा करते हुए यहाँ तक चर्चा हुआ था, जो एकादश गुरु मेरा सागर है, ये सागर जो है ये सागर बरसात का समय तमाम दुनिया का पानी जाके सागर में समा जाते हैं, फिर भी पानी का जो लेवल है, पानी का जो ऊंचाई है, पानी का जो लेवल है, कभी बढ़ते हुए दिखाई नहीं पड़ता है। समंदर का पानी का लेवल जो है बढ़ते हुए दिखाई नहीं पड़ता,
क्योंकि ये अगाध जल राशि है, तो ऐसे ही जब गर्मी का समय सारे पानी सूख जाता है, नदिया का पानी कमती हो जाती है, उस समय समंदर का जो जल का पानी का जो लेवल है वो नीचे दिखाई नहीं पड़ता, पता नहीं चलता। ऐसा अवधूत सन्यासी महाराज हमको कह रहे हैं कि जदु जी, जदु महाराज, हमने ये सागर से सीखा है, कभी अगर माल पानी आ जाए, कुछ प्रतिष्ठा लाभ पूजा प्रतिष्ठा हो जाए, उसमें फूले उसमें अगर फूल जाओगे, एकदम पंप फूल हो फूल जाओगे, अरे हो गया, मैं एक हनुमान बन गया, ऐसा नहीं होना। अब जब कुछ नहीं है, सब चला गया जिंदगी से, तो दुख नहीं करना, उसमें रोना धोना करना नहीं, यूं समझ लेना कि अपना कर्मफल के अनुसार आदमियों का अच्छा बुरा समय आते जाते हैं। समुंदर के पास मैंने ये सीखा है, कभी भी गर्वित नहीं हो जाओ, कभी भी अभिमान ना आ जाए हृदय में, संपद का अभाव में है, दीन दरिद्र अवस्था में रोना धोना करना उचित नहीं है, कुछ नहीं करना, और निष्प्रियता और दैन्य ऐसा हम सागर गुरु का साथ, एकादश नंबर गुरु का साथ मैंने ये सीखा है, एकादश गुरु मैंने ये सीखा है। परिस्थिति स्थिति बदल जाए, तो किसी समय अच्छा बुरा समय आए, तो उसी में अभिमान नहीं करना, और सहनशीलता को छोड़ना नहीं, ये उचित नहीं है। अब कहते हैं मेरा द्वादश गुरु 12 नंबर गुरु है पतंग, मेरा 12 नंबर गुरु है महाराज जदु महाराज, मेरा 12 नंबर गुरु है पतंग। अच्छा, अरे हाँ महाराज, पतंगों को देखकर मैं हैरान हो जाता हूँ, पतंग आग में छलांग लगाता है, कोई दीप जलता है तो आग में छलांग लगाता है, जबकि इसको मालूम है इसमें छलांग लगाने से बचूंगा नहीं, मर जाएंगे, फिर भी क्या करें। आग का जो रूप है, आग का जो मोल्टेन, आँख का जो कच्चा सोने का मापी जो कलर है, रंग रूप है, इससे लटूट होकर पतंग आँख में छलांग लगाते हैं, अब मरते हैं। तो ये जो मेरा द्वादश गुरु है महाराज, इससे मैं सीखा, आँख का रूप देखकर एकदम इतना आनंद लगता है कि छाम ने इसमें छलांग लगाए और मरे। इसमें एक बात साबित हो जाता कि रूप का आकर्षण बड़ा खतरनाक है, रूप का आसक्ति ऐसा डेंजरस है, इतना खतरनाक है कि इसका परिणाम बड़ा भयंकर है। पतंग गुरु से ये सीखा हूँ कि रूप में ज़्यादा आसक्ति होना ये मरने का कारण है। कैसा कितना आदमी देखा है, कितना लड़का लड़की देखा है, अरे कुछ नहीं है, ये शारीरिक आकर्षण है, प्रेम क्या चीज़ है ये लोग समझता ही नहीं, टट्टी पेशाब मल मूत्रों का ये भांड है, शरीर है, इसी कोई प्रेम का वस्तु मान के एक दूजे के लिए प्राण देता है। ये है प्यार, आजकल के जमाने के प्यार है, तुम मेरा मैं तुम्हारा हूँ, हो गया, चलो अभी छलांग लगाए, ऐसा स्थिति है। ये लव ऑफ पैशन, ये फॉल्स है, ये असली प्रेम नहीं है। ये टट्टी पेशाब का ये जो ये मलमूत्र का जो भांड है, ये जो थैला है, ये प्रेम का विषय नहीं है।
असली बात जानता ही नहीं आदमी, किसी को जानकारी नहीं है। आत्मा बारे द्रष्टव्य श्रोतव्य निधि ध्यासितव्य, ये आत्मा है, इसीलिए एक दूसरे को प्यार प्यार करते हैं। ये शरीर जो है प्यार करने का जिन्हें नहीं है, ये टाटी पेशाब का बोरा है, ये टाटी पेशाब का थैला है, इसको क्या प्यार करे, क्या मिलेगा। तो ये जो है मैंने सीखा देखा है, कहता महाराज एक लड़की का पीछे तीनों जिंदगी, एक लड़की का पीछे तीनों दोस्त अपना जिंदगी में गवा दिया। एक ने दूसरे को खून किया और दूसरा भग गया, एक दूसरे को मारा और पुलिस आके इसको पकड़ लिया। एक तो मर गया और दूसरे को पुलिस पकड़ लिया, एक भागा, इसका भी जिंदगी बर्बाद हो गया। ऐसा ही है। तो ये जो है ये कोई एक इमोशन है, ये जो फॉल्स इमोशन है, मेटेरियल इमोशन, फॉल्स इमोशन, इट इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, सख्त सख्त माना है। भजन का रास्ते में पिता माता भाई बंधु सब सगे संबंधी छोड़ के आया है, यहाँ आके फिर ब्रह्मचर्य बन के लड़की बाजी, अरे क्या बात है, चप्पल से पिटाई करो, अरे क्यों आया है, क्यों पिता माता को रुला के आया है, हैं शर्म नहीं है, पिता माता रो रहे हैं बुढ़ापा में और तू आ गया भजन करे, हैं लड़की बाजी कर रहे है? छी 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 छी, ये तो यहां भी मरेगा, मरने का बाद भी मरेगा, मरने का बाद भी और एक मौत है, आत्मा का पतन, यह भी मरा बाद में भी मरेगा, ये मृत्यु इसका जिंदगी है, छागल कहीं का। तो ये जो है कितना देखा है, जिंदगी बर्बाद हो गया, ये इमोशनल, ये जो मेटेरियल इमोशन, ये सख्त माना है। और अवधूत जी महाराज और अवधूत महाराज जी कह रहे हैं कि मेरा 13 नंबर गुरु मेरा 13 नंबर गुरु है मधुकर। मधुकर क्या करते हैं महाराज, देखने का चीज़ है, सोचने वाला चीज़ है। देखो सुबह से लेकर बूं बूं करके फूलों फूलों में गूंजते रहते हैं और एक एक फूलों से मधु शायद पान करके रहते, पान करते रहते हैं, मधुपान में इतना मत्त हो जाते हैं कि याद नहीं है कि अभी शाम ढाल गया, अभी भाग, अभी शाम ढाल गया, अभी भग जा, याद नहीं है। मधुपान में इतना इतना डूब गया कि याद नहीं है। जब सूरज ढल गया, पद्म फूल धीरे धीरे उसका जो पेटल्स पिटल्स है इसको इसको एक जगह ला के एकदम बंद कर दिया, तो वहाँ मधु का नशे में अपना जिंदगी गंवाया, इसको याद नहीं है। सूरज चला गया, पद्म अपने को मोर लेगा और अंदर में बैठे बैठे मधु ले रहा है, एंजॉय कर रहा है, अब गया इसका अंदर में सब मर गया। मैंने महाराज महाराज मैंने ये सीखा है मधुकर से, सांझ ढलने पर इसका नशा नहीं छूटता है और इसका अंदर में बद्ध होके इसका अंदर में मर जाते हैं। रसाशक्ति इसमें मेरे को सिखाया, रसाशक्ति रस का आशक्ति कितना भयंकर है, मधुकर गुरु मेरे को सिखाया। और मेरा भागवत जी महापुराण में भगवान कह रहे हैं, और उद्धव जी आगे चल के बढ़ रहे हैं, बोले देखो तावत जितेंद्रियो नौशात विजिता अन्यन्द्रिय पुमान, तब तक इसको ब्रह्मचारी ये संयमी, तब तक इसको ब्रह्मचारी ये एक कंट्रोल, सेंस ऑर्गन इसका कंट्रोल में है, तावत बोला नहीं जाएगा, जितेंद्रियो बोला नहीं जाएगा, तब तक इसको जितेंद्रियो बोला नहीं जाएगा जब तक तमाम इंद्रियो ग्राम अपना बस में, अपना काबू में, अपना बस में, अपना काबू में ले लिया, लेकिन अभी तक जिह्वा, अभी तक जिह्वा को कंट्रोल नहीं कर पाए। आई बात समझ में?
तावत जितेंद्रियो नौशात विजितान्द्रियो पुमान पुमान जीवात्मा शरीरधारी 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 कोई मानव अपना तमाम इंद्रियोग्राम को अपना वशीभूत कर लिए, कंट्रोलिंग में कर लिए, जितेंद्रियो बना लिए, लेकिन अपना जीव अपना जिह्वा को लेकिन अपना जिह्वा को जब तक कंट्रोलिंग नहीं किया, बाकी तमाम इंद्रियोग्राम का कंट्रोलिंग कभी भी टूट सकता, कभी भी टूट सकता, कोई गारंटी नहीं। क्यों? जीतम सर्वम जीते रसे। जब जिह्वा, ध्यान देना, इसको याद रखना, भूलना नहीं, जब तक आलू का परोठा खाने के लिए कोई लोभ नहीं है, जब बाजार में आइसक्रीम खाने के लिए लोभ नहीं है, जब मंडा मिठाई खाने के लिए कोई लोभ नहीं है, बस बस मिल गया प्रसाद थोड़ा, इसका सम्मान करे, ऐसा भाव अगर आ जाए, मालाई खा लो वृंदावन में, बोलो बंक बिहारी लाल की, बोले इसका मालाई खाना और लड्डू पेड़ा खाना, यही इसका बंक बिहारी का दर्शन है, इसीलिए आते हैं सब पागलपंती। तो शास्त्र में लिखा हुआ है, जब तक अपना जवान जिह्वा को कंट्रोलिंग में नहीं कर लिया, जब ये जिह्वा अच्छा बुरा खाता खाना नहीं चाहता है, तब तो ठीक है, जब तक ये कंट्रोलिंग नहीं है, कभी भी टूट सकता है। बाकी जितेंद्रिय फितेंद्रिय सब ये सब गप, ये सब मजे की बात है। मैंने महाराज ये मधुकर से सीखा है, मधु का आशक्ति, रस का आशक्ति, रसना का रसना, जिह्वा का आशक्ति, ये लालची भाव, ये उचित नहीं। इसमें मौत बराबर है, इसमें बराबर मत लिखा हुआ है, कोई दूसरा रास्ता नहीं है। मधुकर गुरु से मैंने महाराज ये सीखा है। मेरा चौदह नंबर गुरु है हाथी। अच्छा, हाथी बाबा क्या सीखा? दक्षिण भारत में एक बाबा है, उसका नाम है हाथी बाबा, रंगनाथ में हाथी बाबा। कहाँ है वो रंगनाथ? क्या है वो, ये तुम्हारा आपका वो जगह का नाम तिरुपति, तिरुपति की रंगनाथ, भूल गया मैं गया नहीं कभी, सुना है और जाने का भी इच्छा नहीं। मैं वृंदावन धाम और मायापुर धाम और कभी कभी शिखत्व का आनंद ले लो, सेवा करो, यही मेरा प्राण है। जो भी है ये ये जो हमारा 14 नंबर गुरु है ये हाथी है। ये हाथी कैसे सिखाया देखो, हाथी जो है ये जो स्त्री हाथी का स्पर्श प्राप्त करने के लिए दौड़ते रहते हैं पागल का मापिक हैं। ये जो 14 गुरु 14 नंबर गुरु ये हाथी है, ये अपना स्त्री हाथी का स्पर्श पाने के लिए मदमत्त होकर दौड़ते रहते हैं, उसका ज्ञान नहीं रहते कहाँ दौड़ रहे हो, हैं कहाँ दौड़ रहे हो, देखो याद नहीं रहता इसका कुछ। और इसमें हाथी पकड़ने वाले जो शिकारी हैं वो एक बड़ा सा गड्ढा खोद के रख देते हैं और ऊपर से घास फूस, एक बड़ा सा गड्ढा खोद के रख देते हैं, ऊपर से थोड़ा पत्ता और घास फूस लगा के बैम्बू का साक्षा सब लगा के रख देते हैं। हाथी जब स्त्री हाथी दौड़ते रहती है, ये सोचे कि हम इधर से जल्दी जाए उसको पकड़ लेंगे, हैं और जल्दी शॉर्टकट करने गया तो गिर गया, गिर के गां चिल्लाता है कैसे उठे, अब तो भारी शरीर तो भारी है, ये तो जा नहीं पाएगा, बस आ गया, फांसी का फंदा बन गया। तो मैं हाथी से ये सिखा हूं, ये स्पर्शों का लोभ जो है, स्पर्शों का आशक्ति कामिनी कांचन, कामिनी का आशक्ति और स्पर्शाशक्ति, एक दूसरे के लिए आशक्ति जो है, ये मौत की
ये मौत की फांसी का फंदा है और कुछ नहीं। इसीलिए मैं हाथी से सिखाऊं महाराज, बड़ा विपन्न हो जाता है जीवन, जिंदगी विपन्न हो जाता है, फिर भी ये स्पर्शों का सुख, ये स्पर्श सुख प्राप्ति करने के लिए दौड़ते रहते हैं और अंतिम में फंस जाते हैं। ये हाथी गुरु का साथ, ये हाथी गुरु का पास मैंने ये सिखाऊं, मैंने ये हाथी गुरु का साथ मैं ये सिखा हूं महाराज। मेरा 15 नंबर गुरु है, मेरा 15 नंबर गुरु है महाराज, मेरा 15 नंबर गुरु है कौन? मधुहारी, जो जंगल जंगल में मधु शायद कलेक्शन करने के लिए दौड़ते हैं, हाथों में मसाल और नेट है और मधु रखने के लिए पात्र है, वो ढूंढते रहते हैं कहाँ मधु का चाक है, हनी बी है, हाइव बी हाइव है, ये कहाँ चाक है, चाक को आग लेके सबको भगाकर उस चाक को काट फूट कर मधु को लेकर घर आते हैं, उसको खाते हैं और बिक्री भी करते हैं। लो चलो क्या बात है, देख लो सिर्फ ये मधु आहरणकारी, ये जो मधु आहरण करने वाले, मधु कलेक्शन करने वाले जो हैं, ये इतना निर्दय हैं, ये इतना कष्ट करके मधुमक्खी ने अपना जीवन जिंदगी बर्बाद करके धीरे धीरे सालों सालों में धीरे धीरे मधु का एक चाक बनाया, और तुमने कैसा बेरहम है, उसका अंदर में कोई प्रेम नहीं है, कोई प्यार नहीं है, ये मर्सीलेस हार्टलेस है, ये काट कर जी मधु को आहरण करके ले आते हैं, है ना। ये जो पंचादश मेरा जो 15 नंबर गुरु है, ये मधु आहरण करने वाले मधुहारी, देखो ये मधुकर कितना कष्ट करके सालों साल धीरे धीरे मधु फूलों से कलेक्शन करके और जमायत करते रहते हैं, और ये कैसा है देखो, इतना कष्ट करके सालों सालों में धीरे धीरे बूंद बूंद करके चारों ओर से फूल से तुलसी से मधु को कलेक्शन करके लाके फिर ये अपना मौजूद किए, और मधु आहरण करने वाले ये जो है कितना निर्दय है देखो, ये मधु का चाक बी हाइव जो है, मधु का चाक जो है उसको तोड़ फोड़ कर आग दे के जला कर मधुमक्खियों को भगा कर, वो मधुमक्खियों को भगा कर चाक को तोड़ कर, मधु चाक को तोड़ कर से मधु कलेक्शन करके और भग जाते हैं, अपना घर में खाते भी हैं, बिक्री भी करते रहते हैं। मैंने महाराज ये मधुकर से ये सीखा है, हाय हाय ये तो इतना कष्ट करके जमायत किया, ना तो भोग कर पाया ना तो कोई सेवा में लगा, चला गया। इसमें मैं सीखा हूं जीवन जिंदगी में कृपन का मापिक, मैंने ये सीखा है जीवन जिंदगी में एक कृपन का मापिक, पैसा धन दौलत जमी बाड़ी मकान सब कलेक्शन करते रहो, और कब राम नाम सत्य हो जाए तो पता नहीं चलेगा, ये धन दौलत सब दूसरों का एंजॉयमेंट का सामान बन जाएगा, ये ध्यान नहीं है, ये जो ध्यान है बिल्कुल नहीं है, ये कलेक्शन करते रहे, ये जमीन जायदाद हीरे जवरत पैसा मालामाल हो गया, अब देखो अंतिम में मौत आ गया, मौत का गोदी में ढल गया, और इसका जितना सारे पैसा है जेवरत है जितना सारे कुछ है सारे चोर बटपार मक्कार ये सब लेके भागा, हो गया। इसीलिए महाराज ये जो माधुकरी मधुहारी मनुष्य हैं, ये जो मधुहारी मनुष्य हैं, इनके सामने मैंने ये शिक्षा लिया जीवन जिंदगी में जो कुछ जरूरी है मैंने कलेक्शन नहीं किया,
बामन बामन महाराज जी ने कलेक्शन नहीं किया, किसी ने कलेक्शन नहीं किया, जो भगवान भेजते रहते हैं उसी को सेवा में लगा दो। जो भगवान सेवा में लगा दे वो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है, उसको अमानती पैसा बना लो। तुम्हारा कोई अधिकार नहीं, तुम्हारा बाप का कोई हिम्मत नहीं है, क्यों? जो ठाकुर जी भेजे उसी को सेवा में लगा दो, संचय करो, बिजनेसमैन का पास रख दो, ये उचित नहीं है, ये सब नियम नहीं है। शास्त्र में कभी ऐसा नहीं बोला है, कोई महाजन महापुरुष ने किया है, ना तो गुरु जी, ना तो गुरु वर्गोसिद्धर महाराज, केशव महाराज हैं, कभी नहीं किया, ये सेवा में लगा। शिल भक्ति प्रगण केशव गोसाई महाराज, मेरे गुरुपाद पद्म अभिन्न गुरुपाद पद्म, ये जब प्रचार से आते थे महाराज, बरांडा में बैठे हरिनाम करते थे, प्रचार से प्रीचिंग पार्टी आया तो बोला या प्रचार करके आया है, हाँ प्रचार कैसा हुआ? अरे महाराज वो सुंदर हुआ प्रचार, अब बुला रहा है, महाराज बोला तेरा प्रचार हुआ ही नहीं, अरे प्रचार खूब वाला अच्छा हुआ, इसलिए दोबारा बुला रहा है, भले दोबारा नहीं बुलाता, अगर तू प्रभुपाद का बात बताते, प्रभुपाद का बात नहीं बोला, गौरिया मठ का कठोर प्रीचिंग, गौरिया मठ का जो असली बातें, गौरिया मठ का जो असली बातें ये तैने नहीं बताया, इसलिए प्रचार में तोर को बुलाया। और पैसा कितना मिला? नहीं ऐसा, पैसा कितना मिला देखा, दिखा वो दिखाया, भले इधर ला पैसा दिखा, और पैसा को हाथ में लेकर शुद्धि बना के जा ले जा, भगवान का सेवा में लगा देना। महाराज जी कहते थे कितना पैसा मैंने देखा, कितना पैसा, जा ले आ, ले आ। बोले महाराज नहीं, कितना पैसा मैंने देखा और कितना जेब में है, जेब में है कुछ नहीं, जेब में यही है सब, दे हाँ मेरा हाथ में दे, पैसा हाथ में लिया और उसको शुद्ध बना के ला ये ला ले जा, भगवान के सेवा में लगा दे। पैसा के लिए कोई आकर्षण कामिनी कांचन के बिल्कुल नहीं रहता, संत महात्मा का ये एक सिम्टम है, लक्षण है। तो मैंने मधुहारी, ये जो मधु लूटने वाले, ये जो मधु लूटने वाले आदमियों का पास मैंने ये सीखा, जमीन जायदाद ये पैसा कच्चा पैसा ये सब डिपॉजिट करके मैं क्या करूं, जीते जी भगवान का सेवा में गुरु वैष्णव के समय लग जाए, इसी में भलाई है। कौन जाने कोई ऐसे लूट लेगा, मैं मरने के बाद वो लूट लेगा और गया सब। तो मैंने महाराज जो भोग नहीं करते, मतलब भगवान के सेवा में भी नहीं लगाते, जो कृपण है अपना सेवा में नहीं करते और दूसरे का सेवा भी नहीं, कुछ नहीं करते, ये लोग कृपण है, इसका जो हालत है मैंने देख लिया, सीख लिया। ये मधु लूटने वाले जो आदमी हैं इनसे, मधुहारी गुरु से मैंने ये सीखा। ये मेरा 15 नंबर गुरु है। मेरा 16 नंबर गुरु है हरिन। अच्छा हाँ, मेरा 16 नंबर गुरु है हरिन। हरिन से मैंने सीखा है बंसुरी, बंशित धनी हरिन का इतना प्यारा है कि कहाँ से आ रहा है कोई पता नहीं चलता, पागल का माँ भी दौड़ते रहते हैं और अपना जीवन जिंदगी गंवा देते हैं। वंशित धनी हुआ, ये वंशित धनी का आकर्षण में हरिन दौड़ते रहते हैं और क्या है जालों पे, इसको पता नहीं हरिन को पता नहीं, ये वंशित धनी के द्वारा आकर्षित होके दौड़ते रहती है। अंतिम में इस शिकारी का जाल, अंतिम में इस शिकारी का जालों में फंस कर मरते हैं। क्या है, इसीलिए मैंने सीखा है, ये जो सुंदर मधुर आलाप, मधुर वंशित धनी, ये कर्ण का आशक्ति, मैं शब्दों का, शब्द ब्रह्म अलग है लेकिन जड़ शब्दों का आकर्षण में
जड़ शब्दों का आकर्षक, चाह तो वंशी ध्वनि है, चाह तो मेटेरियल सॉन्ग है, या तो बांसुरी का आवाज है, कोई भी हो, ज्यादा इस मेटेरियल सॉन्ग, मेटेरियल वंशी ध्वनि, मेटेरियल गान, इनों में, इन सभी में आकर्षित होके ये मरते हैं। जैसे हरिन मरते हैं वंशी ध्वनि के द्वारा आकर्षित होकर, ऐसा ही है जड़ जगत का आदमी, जड़ जगत का जो गाना है, हिंदी गाना और बाकी सब गाना संगीत है और वंशी है और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, इसी में इसका आकर्षण होने का बाद ये अंतिम में मरता है। ये अंतिम में जाके मरते हैं क्योंकि ये वंशी ध्वनि में इस संगीत के द्वारा आकर्षित होकर जड़ जगत में ज़्यादा संग करते हैं और अंतिम में जाकर अपना जीवन जिंदगी को गंवाते हैं। इसलिए जड़ों शब्दों में ज़्यादा आकर्षण अनुभव करना उचित नहीं है, उचित नहीं है, करो तो ये फांसी का फंदा बन जाएगा अल्टीमेटली। यहाँ तक कि मैं इतना तक बोलना चाहूँ कि अगर हरिकथा का नाम पे संगीत है, हारमोनियम है, संगीत है, हरिकथा का नाम पे एंजॉयमेंट है, चाहे जितना भी है समझ लो कि ये तो हरिकथा है महाराज, लेकिन ये हरिकथा नहीं है, ये मरने का फांदा है, ये मरने का एक फांदा है, हरिकथा नहीं है। हरिकथा अगर है, प्रभुपाद कह रहे हैं, एक सच्चा हरिकथा है, दिल में ठोस लगेगा, धक्का लगेगा, नहीं लग रहा है, आनंद लग रहा है, तो मतलब ये भी आपका फांसी का फंदा बन जाए। हरिकथा का नाम पे कि बदमाश दुष्ट व्यक्ति का प्रवचन सुनो, प्रभुपाद कह रहे हैं हर हालत में इसको मरना है, दयालु कृपालु, सुनो खूब सुनो, और जाओ नरक में, खूब जाओ खूब सुनो, है मायापुर में दे दिया एक मंदिर भाड़ा दे, हम तो गाली दिया, शर्म नहीं आता तुम्हारा, तुम किसका शिष्य है, परंपरा में किस शिष्य का शिष्य है, तुमने किराए पे दे दिया, शर्म नहीं है, ये मायावादी है, मायापुर में हरिकथा कल बोलने के लिए इसको किराए पे, अरे 1 लाख रुपया 1.5 लाख रुपया मेरे को कह देते, मैं भिखारी हूं, मैं दे देते, शर्म नहीं है, इसको दे दिया मायावादी को हरिकथा के लिए, पेंडल करके कर रहा है, आज जिसका गुरु जी, जिसका गुरु का गुरु जिंदगी दे दिया माया का, मायावाद का विरुद्ध में लड़ाई करते करते, मैंने प्रतिवाद किया, किसी ने कुछ नहीं बोला, बोले पागल है तुम पागल है, तुम गौड़ीय संप्रदाय में आए हो, सब जुटे हुए हैं, सब हैं, सब ध्वंस करने के लिए जुटे हुए हैं, सत्यानाश करने के लिए जुटे हुए हैं, अपना सत्यानाश करेगा और दूसरे का भी सत्यानाश करेगा, मैंने प्रतिवाद किया था, क्यों दिया है, कितना पैसा देगा, मायावादी को किराए में दिया और पेंडल करके मायावादी बोलने लगे, ऐसा माफिक हरिकथा का नाम पे, कीर्तन का नाम पे, हरिकथा का नाम पे, कीर्तन का नाम पे कभी भी मेटेरियल शब्दों का आदर, मेटेरियल शब्दों का आदर ना करें। हरिकथा, हरि कीर्तन, प्रवचन का नाम पे कभी भी ये मेटेरियल शब्दों का ये आदर ना करें, करने से मौत जरूर है। जड़ संगीत हरिकथा का नाम पे जड़ शब्दों का आदर ना करें, समझने का कोशिश करें कि कौन शब्द ब्रह्म है और कौन मेटेरियल साउंड, चाहे जितना भी अच्छा कीर्तन कर ले, चाहे जितना भी अच्छा कीर्तन कर ले, लेकिन समझने का कोशिश करो ये मेटेरियल साउंड है कि अप्रागित साउंड है। जैसे हमारा भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी कीर्तन करते हैं, कीर्तन करने का साथ साथ लगता है कि खिंचावट है, कौन खींच रहा है, तो सारे नाटकबाजी चल रहा है आजकल। इसलिए लिखा है ये हरिकथा हरि कीर्तन का नाम,
यहाँ तक कि हरिकथा हरिकीर्तन का नाम पे जरो शब्दों मेटेरियल साउंड का आदर ना करे। शब्द ब्रह्मों का आदर जरूर करे, जितना भी कठिन हो, जितना भी कष्ट लगता है, फिर भी ये अप्राकृत शब्द ब्रह्म को आदर करो। इसी के द्वारा वैकुंठ जगत में पहुंच जाओगे। इसी के द्वारा वैकुंठ जगत में जाने का दूसरा रास्ता नहीं है। वैकुंठ जगत में जाने का और दूसरा रास्ता नहीं है, एक ही रास्ता है। ये अप्राकृत हरि कथा कीर्तन को सुनो, दूसरा कोई रास्ता है नहीं। कहां जाओगे? नैतात मनो में तब कथा सुवैकुंठनाथ संप्रियते दुरित दुष्टम साधु तीव्रम कामातुरम हर्ष शोक भयशनार्थम अस्मिन् कथम तव गतिम विमिषामि दीना तस्मिन् कथम तव गतिम विमिषामि दीना नैतात् मनो मे तव कथासु वैकुंठनाद संप्रियते दुरित दुष्टम साधु तुभ्रम कामातुरम हर्ष शोक भयैषनार्थम तस्मिन् कथम तव गतिम विमिषामि दीना। प्रहलाद महाराज का कहना है, प्रभु मेरा आपका हरि कथा कीर्तन में मन नहीं लगता। न एतत् मनु मे तवो कथासु वैकुंठनाथो संप्रियते दुरित दुष्ट मशादुति ब्रह्म। मेरा जो दिल है, मेरा जो दिमाग है, दिल है, ये आपका हरि कथा कीर्तन में बिल्कुल नहीं लगते। और आपका पास जाने का तो एक ही रास्ता है हरि कथा की, उसमें अगर मन ना लगे तो हमारा आपका चरण में पहुंचना, नित्य सेवा को प्राप्त करना, ये असंभव है। नैतद न एतद मनो में, हमारा मन संप्रियते अच्छा नहीं लगता, संप्रियते दुरित दुष्टम असाधुत, हमारा हृदय अनर्थ से भरा हुआ है, हमारा जो हृदय है अनर्थ से भरा हुआ है। मैं क्या करूं, मेरा मजबूरी है ठाकुर जी, मेरा आपका कथा में लगन नहीं लगते हैं, मन नहीं लगते, लेकिन आपका चरण में जाने का तो एक ही रास्ता है, ये हरि कथा के तो फिर कैसे आपका चरण में पहुंचे? नैतात मनो में तब कथा सुवैकुंठनाथ संप्रियते दुरित दुष्टम साधु तीव्रम कामातुरम हर्ष शोक भयैषनार्थम तस्मिन् कथम तव गतिम विमिषामि दीना तस्मिन् कथम तव गतिम विमिषामि दीना। हे ठाकुर जी, मैं आपका चरण में कैसे पहुंचूं? तो मेरा विनती है आप लोगों का चरण में भगवान का कथा, भगवान का कीर्तन का बहाना लेकर जड़ जगत का शब्दों का अनुशीलन, जड़ जगत का शब्दों का अनुशीलन एंजॉयमेंट मत करो, आदर मत करो, अनुशीलन मत करो, आदर मत करो। अगर करोगी तो मरोगी, हमारा करने का कुछ नहीं। तो हरिन जो है महाराज, ये हरिन से मैंने ये सीखा है कैसे बचा जाए। और मेरा 17th गुरु है मछली। अरे मछली को भी गुरु होता है? हाँ, मछली गुरु होता है। मछली मेरा गुरु है कैसे कि आदमी जो है बदमाश लालची आदमी, मैंने देखा है खुद, आज से 25-30 साल पहले मैंने चैतन्य मठ में राधा कुंड के किनारे में बैठे चिंता कर रहा था, मेरा जिंदगी में कुछ नहीं हुआ, क्या करे भगवान। पौपात का जो समाधि मंदिर है, इसका सामने में जो राधा कुंड है, उसमें बैठ के विचार कर रहा था, मैं क्या करूं ठाकुर जी। इतने में देखा कोई
बाहर का टूरिस्ट है, घूमने वाले, वो आया है, आके इधर उधर छानबीन करने लगे, कहाँ एंजॉयमेंट का, ये इधर ये मंदिर में जाने का मतलब ये छानबीन करते रहते हैं, क्या एंजॉयमेंट का कोई मतलब कुछ मिले, कोई पेड़ है केले का दो केला ले ले, अगर कोई जाम का पेड़ है दो चार जाम ले ले, इसका काम ये तो कृपा लेने के लिए नहीं आ रहे, और ये जो घूमने के लिए आए, अचानक मेरा सामने ये राधा कुंड का किनारे में बैठा हुआ था वो आके हल्ला गुल्ला छुरी, मैंने सोचा ये आफत आया, राधा कुंड का किनारे आ गया हल्ला हल्ला चिल्ला शुरू किया, मैंने सोचा ये कहाँ से आपद आ गया, इनमें से दो चार छागल है ये बोलना शुरू कर दिया, अरे देख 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 ये पोखर में ये तालाब में कितना बड़ा बड़ा मछली है, हाय हाय हाय, हम लोग अगर दो चार मछली मिल जाता तो मैं उत्सव कर लेता, मैंने सोचा कुत्ता बिल्ली है क्या, ये राधा कुंड में है आके सोचता है कि कितना बड़ा बड़ा मछली है, हाय हाय अगर दो चार मिल जाता तो बड़ा आनंद हो जाता, खा लेते। सो आदमियों का ऐसा दर्शन है, कई भी देखे दर्शन करे उसका भोग का वृत्ति है, कई भी दर्शन करे इधर उधर हर वक्त भोग का सामान ढूंढ, भोग का जो सामान है ये ढूंढते रहते हैं, ये कुत्ता बिल्ली जैसा है, आदमी नहीं है, आदमी का माफिक है। तो महाराज ये जो मछली है ये मेरा गुरु है, कैसे गुरु है, बोले महाराज ये आदमी जो है वो मछली, वो फिशिंग गार्ड जानते हो ना, मछली पकड़ने के लिए जाल बिछाता है, कभी एक बर्शी है पानी के अंदर दे देते हैं और उसका कॉपिकल है, उसका उसका सूता जो है उसका जो थ्रेड है ना उसको पहले छोड़ दे, और जब धीरे धीरे मछली उसको निगल दिया उसको धीरे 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 सूता को पकड़ के कंट्रोल कर लेते, और देखे जो इसमें जो कांटा था मछली ने लोभ में आकर उसको निकाल दिया, उसको जानकारी नहीं है ये उसका अंदर में जो हुक है कांटे हैं वो गले में फंस कर वो बेचारा मरे। तो मछली से महाराज मेरा 17 नंबर गुरु है मछली, महाराज ये मछली से मैं सीखा हूँ जितना दादा लालची भाव हृदय में आए उतना ही मौत है, उतना ही मुसीबतें आन पड़ेंगी। मैंने सीखा मछली से, देखो आदमी कितना बदमाश है, एक कांटे का अंदर अपना केचुआ और बड़ी से खाने का जो विषय चीज है इसको लगाकर पानी में दे देते, और मछली क्या करता है, मछली घूमते घामते देखते रहते हैं का कहाँ खाना है, और अगर देख लिया अरे ये तो मिल गया अच्छा खाना, रे आहा मेरा आज उत्सव बन जाएगा, मेरा उत्सव बन जाएगा, कितना सुंदर खाना मिला, बल्कि धीरे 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 जाके गाँक गाँक करके निकाल लेते, बस हो गया। जब ही निकाल लिया तो गले में कांटा फंस के, जब भी निकाल लिया तो कांटा गले में फंस कर बस फांसी का फंदा चढ़ गया। ऐसा करके मैं मछलियों से सीखा कि ज्यादा लोभ उचित नहीं है। अगर ज्यादा लोभ रहे, ये लोभ लालची भाव जो है हर हालत में तुमको फंसा देगा, आज नहीं तो काल, काल नहीं तो परसों, मरोगे मरोगे मरोगे, कोई बचाएगा नहीं। तो मछली से महाराज ये सीखा है ज्यादा लालची भाव लोभ लालसा उचित नहीं है। लोभ लालसा जिसका जिंदगी में होए तो वो मरेगा जरूर। बंगाली में एक कथा है, लोभे पाप पापे मृत्यु, बांग्ला में एक कथा है लोभ लोभे पाप पापे मृत्यु, लोभ के द्वारा पाप होता है, लोभ करना पाप है, पाप के द्वारा मौत है। तो महाराज मछली से जोदू महाराज को अवधूत सन्यासी कहते हैं, महाराज 17 नंबर गुरु मेरा मछली है,
माछली से मैंने ये सीखा है कि ज़्यादा लोभ उचित नहीं। जो ठाकुर जी का कृपा से रूखा सूखा मिले उसी में गुजारा कर दो, ज़्यादा लोभ लालसा उचित नहीं है, उचित नहीं है, बिल्कुल उचित नहीं। मैंने ये सीखा है मछली से, बढ़िया। मेरा 18 नंबर गुरु है महाराज, विदेह नगर में एक बेशा पिंगला नाम का एक गणिका, गणिका मतलब प्रोश रहती थी। ये विदेह नगर बड़ा बड़ा नगरी है, विदेह नगर, और ये जो गणिका है, ये जो प्रोस है, ये दूसरों को बुलाते हैं और जो एंजॉयमेंट करने के लिए आए उसका जेब से कोई हीरो का जेब से पैसा काट लेते हैं, अपना रूप को दिखाकर, अपना शरीर को दिखाकर, उसका साथ एंजॉयमेंट करके, और अंतिम में इसका जेब को काट के खाली कर देता है, पैसा कमाता है। देखो क्या बात है, ये विदेह नगर का ये जो पिंगला नाम का ये जो बेशा है, ये ऐसे पैसा कमाती थी, ये ऐसे पैसा कमाती थी। कोई पुरुष अगर आए तो उसका साथ थोड़ा प्यार मोहब्बत का नाटक, एक ड्रामा रचा ले और उसका जेब, इसका जो जेब है उसको खाली कर दो। एक दफे पिंगला बिशा रात का टाइम में अपना शरीर को सजाते हुए अपना मेन गेट, अपना खिड़की, अपना सामने मेन गेट इसमें खड़ा हो गई। उन्होंने सोचे कि कोई हीरो तो जरूर आएगा और मैं ले लूं हीरो का साथ, अब पैसा भी मिले। बहुत देर तक इन्हें इंतजार की, रात में बड़ा अपना बॉडी को डेकोरेशन करके सब कुछ करके अपना बाहर का गेट में खड़ा रही और उन्होंने सोची कि कोई ना कोई तो हीरो आएगा जरूर और मेरा कोई चिंता नहीं, आएगा जरूर। लेकिन एक भी नहीं आए उस दिन, ऐसा तकदीर थे, ये होनहार का खेल है, भगवान का खेल है, आया ही नहीं कोई। तो उन्होंने बहुत रात तक सोया भी नहीं, आराम भी नहीं किया, पैसा भी नहीं मिले और छटपटाती रही। ये बाहर आया अंदर गया, बाहर आया अंदर गया, चंचल, बाहर आया अंदर गया, बाहर आया, अरे आज कुछ नहीं आए, कोई नहीं आए, ऐसा करके बहुत रात हो गया। रात दोपहर 2 बजे तक इंतजार किया, ठाकुर जी का ये खेल है, उस दिन एक भी हीरो मिला नहीं जिसका साथ एंजॉय कर सके और पैसा मिले, कुछ नहीं हुआ। अंतिम में इतना रात तक ना विश्राम किया ना पैसा मिला, कुछ नहीं हुआ। अंतिम में इसका दिल में वैराग्य पैदा हुआ, नैराश्य माने होपलेस कंडीशन। पहले आया होपलेस कंडीशन, उसके बाद आया इसका मुंह जो है सूख गया, नैराश्य होपलेस कंडीशन आ गया। अब क्या करे बेचारी, और अंतिम में सोचे अरे 2 बज गया और कोई नहीं आने वाला, चलो थोड़ा लेट ले बिस्तारा में, अकेला ही कोई तो नहीं है, क्या करूं, जाके अकेला बिस्तारा में लेट लिया। लेकिन निद्रा आई नहीं, वो छटपटाते रही। अंतिम में अचानक ये होपलेस कंडीशन पैदा हुई और पूरा रात सोया नहीं, जगा हुआ थी और निर्वेद पैदा हुआ। अंतिम में आकर हृदय में ठाकुर जी का कृपा से निर्वेद, होपलेस कंडीशन मीन अलग बात है, होपलेस कंडीशन वो कोई आशा नहीं, निराशा में डूब गया। बाद में ये निराशा होपलेस कंडीशन से दिल में एक ठाकुर जी का कृपा से क्या पैदा हुआ, अंतर्जामी भगवान का कृपा से, न जाने क्या सुकृति उसका जिंदगी में थी, कौन जाने,
इसका अंदर में निर्वेद मतलब विषय को लिए धिक्कार बन गया। अचानक इसका दिल में विषय मेटेरियल एंजॉयमेंट के खिलाफ ये निर्वेद बन गया, विषय का एंजॉयमेंट के खिलाफ वो इच्छा ही नहीं है कुछ, हाय निर्वेद पैदा हुआ। अंतिम में हृदय में ये होपलेस कंडीशन से अंतिम में आगे चलकर इसका दिल में क्या पैदा हो गया, बोले महाराज क्या कहे, इसका जिंदगी में पैदा हुआ ये अच्छा चीज। वो अच्छा क्या, निर्वेद मतलब विषय भोगने का और इच्छा नहीं रही। अरे क्या होगा ये बेकार, ये इसमें क्या रखा है, ये जो एंजॉयमेंट मैं करते आया हूँ करते आई हूँ क्या है, इसमें क्या रखा है, बाजार का कहाँ कहाँ का एक कुत्ता बिल्ली जैसा हीरो आकर मेरा सा रमन करके मेरा हाथ में पैसा देके छी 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 छी, मैंने जिंदगी को गंवाया, हाय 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 राम, मैंने क्या किया, पूरा जिंदगी गंवा दिया, हाय हाय हाय, अब नहीं करेंगे अब नहीं करेंगे, हाय हाय अपना जिंदगी गंवा दिया ठाकुर जी, मेरा जिंदगी गया। ये निर्वेद आ गया अंतिम में, ये तो मूर्ख है फिर भी निर्वेद आया, तो ज्ञान आने में तो टाइम नहीं लगेगी। अंतर्जामी भगवान इसको प्रेरणा दी कि देख ये कुत्ता बिल्ली जैसा ये पुरुषों के साथ तेने रमन की है, पूरा जिंदगी को गंवा दी और बेसा सोचने लगी कि मेरा अंदर में परम पुरुष परात्पर अखिलेश्वर भगवान की जय हो, भगवान हृदय में है और देखा नहीं मैंने, ये भगवान के साथ जो अंतर्यामी रूप में जो है ये पुरुष है, इसका साथ अगर रमन करते तो मैं मालामाल हो जाते, जैसे कुब्जा, जैसे मथुरा का कुब्जा ने सोच ली अगर रमन करना है तो इसी का साथ करना है, किसी का साथ नहीं करना है। कृष्णो प्यारा कृष्णो, कृष्णो को बुलाए, बल आप मेरे को बचाया, अब आप बचा के आप जा रहे हो, आप तो आपको जाने नहीं देंगे, आप मेरे प्यारा आपको जाने नहीं देंगे, मेरा साथ रहो, मेरा इच्छा हो रही है आपका साथ रमण करें। कृष्ण ने बोला बाद में आएंगे, कोई चिंता नहीं, हम आपका भी आशा को पूर्ति करेंगे। तो ये जो है कुब्जा, कुब्जा का जो कुब्जा रमन करना चाहिए ना, रमन करने का इच्छा हुई तो कमन, ये जो रमन करने का इच्छा भगवान पूर्ति की, क्योंकि भगवान का कुछ आता जाता नहीं, भगवान का अनंत अनंत वीर जो है, भगवान का अनंत ऐश्वर्य है, भगवान का अनंत रूपावली है, कुछ नहीं, क्या कमी, ऐश्वर्यस्य समग्रस्य बीजस्य जसस्य श्रियो ज्ञान वैराग्यस्य चैव सरो इति इंगना। तो ये जो है ये कुब्जा का इच्छा पूर्ति की भगवान, और अगर ये जो पिंगला वेश्या है ये भी अगर अंतरात्मा, ये भी अगर अंतरात्मा को बुलाए, ये भी अगर अंतरात्मा को बुलाए पुकारे, ये तो हर हालत में जवाब देने वाले हैं भगवान। तो इन्होंने अंतिम में सोच ली कि मैंने अपना जीवन जिंदगी गंवा दिया, हाय हाय, मेरा अंतर्यामी रूप में मेरा अंदर में जो परात्पर अखिलेश्वर भगवान श्री कृष्ण हैं, हाय हाय, ये परम पुरुष का साथ अगर मैं रमन करता तो क्या हो जाता, मालामाल हो जाता, हाय हाय हाय, मैंने कुछ नहीं किया, हाय हाय, सत्यनाश कर दिया मैंने, ये जो ये बेकार, मैंने बड़ा घटिया काम किया, छी छी, लोग मेरा निंदा करेगा, हाय हाय। इसलिए ये जो पिंगला वेश्या है, पिंगला वेश्या से मैंने ये शिक्षा ली महाराज, ये दूसरा काम का सहारा लो मत, इसमें कोई अच्छा नहीं है, कुछ नहीं है, रखा नहीं है, काम का सहारा लेकर दुनिया का
ये जो काम उपभोग करने का वासना है, जब तक जिंदगी में जीवित रहे, जब तक जिंदगी में प्रकट रहे, जीवित रहे, तब तक मुसीबतें आते रहेंगे। तो ये पिंगला विषय से मैंने सीखा, अंतर्जामी रूप में जो परम पुरुष भगवान है, इसका भजन करना जरूरी है। बाकी विषयों का भजन करना, दूसरे स्वामी हीरो बाजार का कोई हीरो का भजन करना, ये उचित नहीं। हाय राम, मैंने पैसा का लालची में क्या खराब काम किया, छी छी, मैंने गणिका का काम किया, बेशा का काम की, मेरा कोई रास्ता नहीं खुलेगी, हाय हाय हाय, मैंने ये क्या कर दिया, बस हो गया छुट्टी। मैंने ये बेशा गणिका से ये सीखा है, जिंदगी में एकमात्र परम पुरुष परात्पर अखिलेश्वर भगवान का भजन करो, दूसरा कोई आशा आकांक्षा कुछ नहीं होनी चाहिए। पिंगला का जो शिक्षा है भगवान श्री कृष्ण कह दिया है, पिंगला का शिक्षा क्या, पिंगला की शिक्षा, आशा ही दुख मूलम नैराश्यम परमम सुखम, क्या लिखा याद करके रखना, भूलना नहीं, क्या है, आशा ही परम दुखम नैराश्यम परम सुखम। ये जो आशा है मेरा अंदर में, लोभ लालसी आशा है, डिजायर है, ये सबसे बड़ा खतरनाक है। आशा ही परम दुखम और नैराश्यम परम सुखम, कोई आशा आकांक्षा नहीं रहना, ये मंगल है, मंगलदायक, परम मंगलदायक है। आज जो आशा आकांक्षा को रखने वाले, ये तो मरेगा, कुछ नहीं मिलेगा। तो ये जो पिंगला विषय है, पिंगला विषय से ये सीखा है मैंने महाराज, पिंगला विषय अब विचार बना लिया, आज से ऐसा नहीं करना है, आज से ऐसा नहीं करना है, मैंने क्या घटिया काम किया, छी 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 छी, निंदनीय काम किया मैंने, उचित नहीं है, अब आइंदा ऐसा नहीं करेंगे, छोड़ दिया। पिंगला वेश्या का जिंदगी का ये जो तकदीर बदल गया, जिंदगी का जो रास्ता है ये बदल गया, जिंदगी का जो रास्ता है ये बदल गया। पिंगला गुरु के सामने मैंने ये सीखा है कि विषय जो है, विषय दुख की कारण है, और आशा आकांक्षा दुख की कारण है, आशा आकांक्षा ना रहे तो यही मंगल है। आशा ही परम दुखम नैराश्यम परम सुखम, आत्मअंतर्जामी स्वामी परम पुरुष परात्पर अखिलेश्वर भगवान हैं, भगवान को हम स्वीकार करेंगे, भगवान कृपा करके मेरे को स्वीकार करे, रमण करे, अब किसी का सतगुई मेरा लेना देना नहीं है आज से। तो मैं पिंगला भिक्षा से महाराज ये सीखा है, जो आशा ही परम दुखम नैराश्यम परम सुखम, मेरा 18 नंबर गुरु हो गया, और मेरा ये 19 नंबर गुरु, मेरा 19 नंबर गुरु एक कुरोरी पक्षी, मेरा 19 नंबर गुरु जो है ये छोटा सा पक्षी का मेरा ये 19 नंबर जो गुरु है ये कुरोरी पक्षी है, बहुत छोटी सी पक्षी है, बच्चा है, अब ये उड़ ने सिखा है थोड़ा सा, बस ये 19 नंबर गुरु मेरा है ये कुरोरी पक्षी। उन्होंने क्या शिक्षा दिया, भले एक दिन उन्होंने क्या शिक्षा दिया, क्या सीखा है महाराज, इससे क्या सीखा है, अवधूत महाराज कह रहे हैं जी महाराज इससे सीखा है बहुत कुछ, आप हैरान हो जाओगे। बोले एक दिन मैंने देखा, अब कह रहे हैं अवधूत महाराज, एक दिन मैंने देखा ये पंछी
ये जो चिड़िया है, बच्चा चिड़िया है, एक छोटा सा मांस, छोटा सा मांस का टुकड़ा मिल गया। अचानक एक दिन ये जो चिड़िया है, बच्चा चिड़िया है, पंछी, इनके तकदीर में एक दिन एक छोटा सा मांस का टुकड़ा मिल गया। इन्होंने सोचा आज मैं मालावान हो गया, आनंद से भोजन करेंगे, इसको लेके एक सन्नाटा जगह पर पेड़ की डाल में जाके बैठ के खाए आराम से। इतने में देखा चारों ओर से उसको मारने आ रहे, इसका एक टुकड़ा सा मंसो मिला था। उस सोचा ठीक है एकांत में जाके उसका एंजॉय करेंगे, खाएंगे। लेकिन इतने में बीच में हजारों पंछी आ गए, उसको मारने के लिए दौड़ रहा है। ये बोले हाय राम, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने क्या कसूर किया, मेरा क्या कसूर है बोलो, मेरे मारने आ रहा है। लेकिन पंछी देखे अभी भागना जरूरी है, अरे महाराज तो मारेगा, चारों ओर से इसको मारने के लिए भाग रहा है। इन्हें डर के मारे दौड़ना शुरू कर दिया, उड़ना शुरू कर दिया। अचानक अपना मुंह से वो निकल के गिर गया। और मांस का जो टुकड़ा था वो अचानक डर के मारे पंछी उड़ने लगे, भागने लगे। अचानक अपना मुंह से वो मांस का जो टुकड़ा है अब पर के गिर गया नीचे, एकदम नीचे, कहाँ गायब हो गया। अब जब गायब हो गया, जब मुंह से ये मांस का जो टुकड़ा है निकल के भग गया, उस समय एक कुरोरी पक्षी बच्चा, इन्होंने ये बच्चा पंछी देखा है कि महाराज मेरा साथ इन लोगों का कोई दुश्मनी नहीं था, अब ये लोग दौड़ रहे ये टुकड़ा मांस का पीछे। ये बच्चा पंछी का बच्चा, चिड़िया का बच्चा समझ लिया, ओ हो महाराज यही था असली विषय, मेरा पीछे उन लोग भाग रहा था, इसका कारण है ये मांस का टुकड़ा है, मैं नहीं हूँ, मेरा साथ इन लोगों का कोई दुश्मनी नहीं है, भले वो क्यों मारेगा मेरे को। अब मैं समझ लिया कि ये मांस का जो टुकड़ा है ये मेरा अधिकार में था, इसीलिए ये लोग भाग रहा था मेरा पीछे। अब मांस का टुकड़ा गायब हो गया, वो लोग भी गायब हो गया। ये अवधूत सन्यासी कह रहे हैं मेरा 19 नंबर गुरु है एक कुरोरी पक्षी। कुरोरी पक्षी ने मेरे को सिखाया, देखो कुरोरी पक्षी ने दिखाया, अगर पैसा धन दौलत कामिनी कंचन का पीछे नहीं दौड़ोगे तो तुम्हारा पोजीशन देखकर किसी का अंदर में उतना मास्टर जो पैदा होने वाला नहीं। अगर तुम पैसा का पीछे नहीं जा रहे हो, माल नहीं है, कुछ नहीं है, किसी भी हालत से हरिनाम करते हो तो आपका पीछे कोई नहीं जाएगा। किसी का अगर माल पानी है, बहुत सारे वैभव ऐश्वर्य है, उसका पीछे चोर आएगा, गुंडा आएगा, वेश्या आएगी, मंत्रों ले काल चर्चा करेंगे। ऐसा करके एक कुरोरी बच्चा पक्षी ने मेरे को सिखा दिया, विषय का आसक्ति फांसी का फंदा बन जाता। ये बच्चा पंछी ने मेरे को सिखाया ये विषय जो है ये पॉइजन है, ये विषय जो है अर्थ अनर्थ है ये विषय आसक्ति ये मेरा दुश्मन बना दिया। मेरा जो विषय का आसक्ति, मेरा पास जो विषय संपत्ति है, मेरे को दूसरे का शत्रु बना दिया। हाय हाय, विषय का वासना छोड़ दिया। निष्किन जन आओ, कोई आओगे दो रोटी मिलेगी और क्या मिले, कुछ तो है नहीं मेरा पास,
यही ठीक है। इसीलिए भारती महाराज कहते थे, महाराज आप बड़ा चालू है, आप जानते हो कैसे रहना है, मैं जानते हो क्यों कि आप, भारती महाराज ने कई बार कहा, मैं जानता हूं आप किसी लिए ऐसे रहते हो पागल का मारे, बोले हाँ इसी में भलाई है, हमको दरकार नहीं है सम्मान, हमको प्रतिष्ठा दरकार नहीं, चलो दे आओ दूसरा लोगों को दे दो, हमको दरकार नहीं, हमारा वैष्णवी प्रतिष्ठा गुरु जी दिया है उसी को लेके हम जिंदगी चलेंगे। सो ये कुरोरी पक्षी, ये जो छोटा पक्षी है, ये जो कुरोरी पक्षी है, ये जो छोटा सा कुरोरी पक्षी है, मेरे को, मैं ये कुरोरी पक्षी से ऐसा शिक्षा ली कि महाराज धन दौलत जमीन दादा ये शत्रु पैदा करने वाले कुछ नहीं है, तो कुछ नहीं है तो कोई हेडेक भी नहीं है। मैंने हंसते हुए कहता हूं मेरा हेड नहीं है, हेडेक नहीं है, आप लोगों का हेडेक है, हेड है आप लोगों का, हेड है इसीलिए हेडेक है, इसलिए मैसेज कराना पड़ता है, ऐ किसी आ जाने में अपना पैर को दबा दे, माथा को दबा दे, अरे महाराज क्योंकि आपका सर है, आपका सर है, हेड है तो हेडेक है, मेरा हेड नहीं है तो हेडेक कहां से आएगा, चलो ठीक है। तो कुरोरी पक्षी से मैंने, कुरोरी पक्षी मेरा 19 नंबर गुरु है महाराज, ये गुरु बड़ा काम का शिक्षा दी, ये कुरोरी पक्षी मेरे को बड़ा काम का शिक्षा दी, मैं जी रहा हूं। महाराज मेरा 20 नंबर गुरु है एक बालक, बच्चा बालक 3-4 साल का, को लोजन दो टॉपी दो, वो आनंद से घूमते रहते हैं, नाचते रहते हैं, ना तो कामिनी कंचन जय, अब पैसा भी दो क्या करेगा, वो तो छोड़, वो तो उसको फेंक देगा, वो क्या काम का वो जानता ही नहीं, एक 1,000 रुपया का नोट, 2,000 रुपया का नोट दे दो, अब बोले ये क्या चीज़ है, बोले खेलना शुरू कर देगा, बाद में तोड़ फोड़ के रख देंगे, क्या करे, लेकिन एक बिस्कुट दे दो, एक चॉकलेट दे दो, अरे बड़ा क्या मजा आया, खाएगा, ऐसा ही है। तो 20 नंबर मेरा गुरु जो है ये बालक है, बालक का कोई दुख नहीं है, मान अपमान नहीं है, बच्चा है, एक फटकार दिया बोले ठीक, रो दिया, वाह उसका बाद खेलना शुरू कर दिया, क्योंकि उसका ज्ञान नहीं है। ये जब होश संभालेगा 18 साल तो खटिया खड़ा कर देगा, आप तो आनंद ले लो, आप तो बच्चा को लेकर आनंद ले लो, जब 18 साल का उम्र हो तो खटिया खड़ा कर देगा, आप देखोगे क्या करेगा, हो गया छुट्टी। तो ये 20 साल का जो बच्चा है, ये बालक है, ये बाला बच्चा जो है, इसका ना तो मन, जैसे ध्रुव महाराज जी बच्चा उम्र है, रोते रोते मैया का बस गए, क्या हुआ बच्चा, मेरे को बैठने नहीं दिया, मेरे को फेंक दिया विमाता ने, अरे मैं गरीब हूं, मैं तू मेरा लड़का है गरीब, इसीलिए राजा फेंक दिया, चल ऐसा कर तू पद्म पलाश लोचन का भजन कर ले, तो उसका बाद जो चाहिए सब मिलेगा, और किसी को दुश्मन नहीं समझना, ध्रुव का मैया सुनीति शिक्षा दी, जे ऐसा करो कभी भी किसी को दुश्मन समझो मत, दुश्मन कोई किसी का नहीं है, ये अपना अपना पूर्व कर्मफल के अनुसार कोई किसका विरोध करता है, कोई किसको अपनाता है, ये स्वाभाविक है बेटा। तुमका अगर कुछ चाहिए तो पद्म पलाश लोचन का भजन करो, वो कहाँ रहता है पद्म पलाश लोचन, कहाँ रहता है, अम्मा मैया को पूछी, मम्मा कहाँ रहता है पद्म पलाश लोचन, जंगल में रहता है, अच्छा जंगल में, सुबह में उठकर 3 बजे चल दिए, मैया सुई हुई है ऊपर, उठ के जगा, जग के देखी बच्चा नहीं है, बच्चा चला गया, मैया ने कही वो जंगल में जाके भजन शुरू किए। और नारद जी ने आया, अरे तुम तो बच्चा हो किस लिए आए हो, मैं पद्म पलाश लोचन के साथ मिलके रहूंगा, अच्छा
मिल के रहोगे? हाँ मिल के रहूंगा मैं। कैसे मिलोगे? ये भजन का मसला है और तुम बच्चा हो, ये जंगल है, यहाँ ना तो खाना पानी है, ये खाने पीने का कुछ है नहीं, और जंगल जंगली जानवर तुमको खा जाएगा, कुछ भी करे मैं जाने वाला। अरे तुम बच्चा हो, ये सियाल आएगा, गीदर आएगा, ये शेर आएगा, खा लेगा, तो घर चले जाओ। नहीं, हम घर नहीं जाएंगे। देखो क्या बात है, नारद जी ने समझाया क्या हुआ, मेरे पिताजी ने बैठने नहीं दिया इसलिए मैं गुस्से में आकर इधर आ गया। अरे तुम बच्चा हो, बच्चा हो, बच्चा उम्र में खेल कूद में रहो, क्या पिताजी ने किया, क्या माताजी ने किया, क्या क्या है, तुम बच्चा हो, तुम खेलो। नहीं, मैं क्षत्रियों में जाने वाला नहीं हूं। नारद जी ने बोला, बच्चा बच्चा का तो सम्मान मान सम्मान क्या है, ये तो कुछ नहीं है, ये क्या है, जैसे वैष्णव का तुम सम्मान करो या तो अपमान करो, कुछ आता जाता नहीं, लेकिन गुरुवर्ग का अपमान करो जो टोंटी पकड़ेगा तो एकदम टोंटी पकड़ के मारेगा। मतलब क्यों क्यों गाली दे रहा है मेरा गुरुवर्ग को, हैं हैं किसने गाली दे रहा है, वो पकड़ेगा। ये मेरा 20 नंबर गुरु जो है ये बालक है, मैंने बालक को देखा, ना तो इसका मान है, ना तो इसमें सम्मान है, इसका ज्ञान नहीं है, इसका कोई ज्ञान नहीं है, सभी का साथ प्यारा है, वो चलता है, खेलते हैं। बच्चा उम्र में छोटा मोसा ये लड़ाई भी हो गया, बच्चा 4-5 साल का बच्चा, कुछ नहीं है, बच्चा ही तो बच्चा है, कुछ नहीं है उसका, वो निरीहो रहता है, इनोसेंट रहता है और हर वक्त आनंद से भरपूर है। बचपन से याद है, मेरा भी याद है, कम से कम 8-10 घंटा खेला करते थे, कम से कम 8-10 घंटा, ये कोई गप नहीं है, 8-10 घंटा, जब भी देखो खेल रहा है, जब भी देखो, अरे पड़ेगा कौन, 8-10 घंटा कम से कम खेले, और समर वैकेशन हो सुबह में खेलो, सुबह में चले जाओ पढ़ाई कर, सुबह में चले जाओ खेल के आओ, उसका पढ़ाई करो, फिर 9 बजे चले जाओ, फिर खेल के 12 बजे आओ, खाना पीना करके फिर 1 बजे चले जाओ मैदान में, फिर शाम को 6 बजे तक खेल, हिसाब करे के 10 घंटा तो बच्चा का तो खेला ही है, और क्या है, चाहे मारे पीटे तो कुछ नहीं आता है, तो खेलेगा, बिना खेला कैसे रहे। ये पुत्र का, ये बच्चा का, इसका लड़ाई झगड़ा का कोई कोई टेंशन नहीं है, बच्चा है, इनोसेंट है, हर वक्त आनंद से भरपूर है, खेल कूद लेके। ये इसका जो सेंस ऑर्गन है, इस सेंस ऑर्गन का उतना प्रभाव नहीं है, चलो एक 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 चॉकलेट मांग लिया, लेकिन दूसरा कोई सेंस ऑर्गन का जो बाकी सेंस ऑर्गन का जो प्रभाव है ये बच्चा के ऊपर कम है, ज़्यादा कुछ नहीं है, कुछ नहीं दिखाई पड़ता, बच्चा है, वो खराब काम नहीं करे। ये बालक गुरु मेरे को सिखाया इंद्रियों प्रभाव का ऊपर, इंद्रियों ग्राम का प्रभाव का बाहर रहना है। इंद्रियोग्राम सेंस ऑर्गन का जो चाहत है, जो नटखटी भाव है, इन सभी से परे रहना है, इन सभी से परे रहना है, तो बच्चा तो इसका ऊपर रहता है, इसका सुख दुख मान अपमान सेंसुअल एंजॉयमेंट का कुछ ज्यादा कुछ नहीं रहता, कुछ नहीं जानता बच्चा, खेलो और क्या चाहिए। लालसा सुनो है, ज्यादा से ज्यादा बोलेगा मेरे को मिठाई दे दो, मेरे को चॉकलेट दे दो, यही तो बोलेगा और क्या। ये बच्चा से मैं सीखा हूँ, ये बालक मेरा गुरु है, ये बालक भी मेरा गुरु है, बालक से सीखा कैसे विदाउट द इन्फ्लुएंस ऑफ सेंस ऑर्गन बच्चा का माफिक इनोसेंट रहना जरूरी है, बच्चा का माफिक इनोसेंट रहना जरूरी है। बड़ा शिक्षा ले ली ये बालक से। और मेरा 21 नंबर गुरु है एक कुमारी लड़की, अच्छा कुमारी लड़की, हाँ ये कुमारी लड़की, ये अकेला घर में रहती थी, ना तो पिता माता सगे संबंधी कुछ नहीं है, अब शादी भी कैसे करे, आजकल का जमाने का लड़की नहीं है तो लड़का को उठा के ले आए मंदिर से, ऐसा नहीं है, मंदिर का कमरे में घुसकर लड़का को उठा के ले चले, किडनैप देखा है मैं, बाप रे बाप रे बाप, ऐसा स्थिति है।
अरे जिंदगी में सुना लड़की को उठा के लड़का ले जाता है, आज उल्टा हो गया, लड़की ने उठा के ले जाए, चलो खूब हुआ ब्रह्मचारी चलो। ऐसा है बड़ा मजा, ऐसा है मेरा 20 नंबर गुरु जो है एक कुमारी है, कोई लड़की है, और लड़की तो लड़की है, थोड़ा काम धंधा करके गुजार रही है अपना जिंदगी। एक दिन सोचे कि शादी करना जरूरी, उसको देखने के लिए, ओ देखने के लिए घर में आया है, लड़की कैसा है, लड़की पसंद है कि नहीं। अब देखने के लिए आए तो उन्होंने शर्मिंदा हुई, क्या की बोले अभी उसका खाना पीना, वो भी मेरे कोई कोई तो है नहीं, जो मेहमान आए कोई तो है नहीं, कोई मेहमान आए तो उसी को जो मिठाई पानी देना है वो भी मेरे को ही देना है, और अच्छा कपड़ा पहन के उसका आमने सामने भी आना है। और उन्होंने उदुखल बोल के एक इंस्ट्रूमेंट है जिसको शश्य चाल को निकाला है, घूंग ढूंग ढूंग करके मारता है, जैसे जिस उदुखल में कृष्ण को बांधा गया ना जसोदा मैया, वो उदुखल है। उन्होंने कूट रहा था, उन्हें कोई शश्य को, कोई शश्य को कूट रहा था, उसमें उसका हाथ में जो शीशे का चूड़ी है आवाज छन छन आवाज हो रहा था। उन्होंने शर्मिंदा हो गया, अरे लोग आएगा, लोग आया है, कौन क्या कहेगा। उसने क्या किया, पहले आवाज को बंद करने के लिए सारे तमाम जो चूड़ियां हैं चूड़िया को निकल ली, सिर्फ एक दाहिना हाथ में एक बायां हाथ में रख दी, इसमें कुछ दूसरे चूड़िया का साथ दूसरे का फ्रिक्शन होने का पॉसिबिलिटी नहीं है, इसमें ध्वनि साउंड इसमें शब्द साउंड निकालने का कोई बात नहीं। तो आराम से वो कूट के ये जो अनाज है, ये जो उसको कूट के फिर आ गया सामने अपने को दिखाने के लिए, मैं कैसा सुंदरी हूँ, आप शादी करोगे कि नहीं करोगे देखो। तो ये जो विचार है, ये जो हमारा अवधूत सन्यासी है, ये बोले कुमारी मेरा गुरु है, इन्होंने मेरे को ये शिक्षा दिया, सामने देखा है, क्या आश्चर्य शिक्षा है। बोले कैसा शिक्षा है, बोले देखो जब कम से कम दो दो करके चूड़ियाँ रहेगी हाथ में, तो कुछ भी करने ठंग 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 आवाज होगा। तो कुरोरी ये जो कुमारी ये जो गुरु है, इन्होंने मेरे शिक्षा दी कि अगर एक एक करके चूड़ी एक एक हाथ में रहे तो दूसरे का साथ धक्का मुक्का होने का कोई चांस नहीं, कोई आवाज उत्थापन होने का प्रसंग नहीं रहेगी। तो ये कुमारी मेरे को ये शिक्षा दी, एकांत में रहो, मन को वशीभूत करके एकांत में रह जाओ, इसी में ना तो कोई किसी का झगड़ा हो, झगड़ा तू तू मैं होने का कोई चांस नहीं है। लेकिन इसका माने ये नहीं है कि हम आपको बोला अकेला चले जाओ जंगल, ये नहीं है। ये शिक्षा का माने हैं जे अगर वशीभूत मन है, अगर एकांत में कोई रहे दूसरे रहे तो बात होगा। सुबह में 4 बजे जगा अब बातें करने, ए गर्म पानी ला, ठंडा पानी ला, दो कुत्ता चिल्लाने लगे, हे पागल का माँ भी। सुबह में उठकर भगवान का चिंतन करो, वो बिना वो चिल्लाते रहे, कौवा का माँ भी का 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 का। अरे एकांत में कम से शांति रखो, 9 बजे तक किसी के साथ बोलो मत, आराम से भजन करो 9 बजे तक, तब उसका बाद बोलना फालतू। ये जो है ये जो कुमारी गुरु है, इनसे मैं यही सीख लिया कि एकांत में रहने से कोई झगड़ा होने का कोई चांस नहीं, एकाकी निस्संग होकर वशीभूत मन लेकर अगर रहो इसमें कोई आफत नहीं रहेगी। मेरा जो 20 नंबर गुरु है ये गुरु तेले पोका है, एक किस्म का पोका है, संस्कृत में पेशस्कृत क्या नाम बोला मैं भूल गया, गुटी पोका, एक कांच पोका बोल के हैं, ये तेले पोका कांच पोका पेशस्कृत, इसका संस्कृत नाम
पेशस्कृत है। तो ये अवधूत सन्यासी ने बताए, ये जो मेरा द्वाविंशो अर्थात 20 नंबर गुरु है, 420 नहीं है, 20 नंबर गुरु है, 420 नहीं है, 20 नंबर गुरु। तो ये मेरा जो 20 नंबर गुरु है ये तेलेपुका है। वो तेलेपुका क्या करता है, वही ये पुका जो है कांच पुका का पेशस्कृत का उत्तम तो प्रिय है। कांच पुका उसको देखने से पकड़ के ले और उसका जो कैविटी है, उसका जो घर है, घर में उसको डालकर अब पेस्ट आउटलेट बंद कर देता है। आई बात समझ में। ये जो तेलेपुका कांच पुका का बहुत प्यारा है, इसीलिए कांच पुका उसको देखने से उसको पकड़ कर अपना कुटिया में डालकर और उसका आउटलेट जो है पेस्ट कर देता, सील कर देता, बाहर निकलने नहीं देते। अपना कोटोर में अपना कुटिया में ले जाए, उसको डालकर उसको पेस्ट कर दे। अब क्या किया, तेलेपुका डर के मारे सोचते रहते, हाय राम कहाँ आ गया, मैं तो मारा जाऊँ, हाय मैं कहाँ, हमको भर्ती कर दिया, कहाँ लेके आया। तेलेपुका डर के मारे हर वक्त अहर्निश, ये तेलेपुका डर के मारे अहर्निश दिन भर उस कांच पुका का मेडिटेशन ध्यान जमा के रहते। अब कई कौन जाने कब आके मारेगा मेरे को, कांच पुका है, कांच पुका का डर के मारे ऐसा ध्यान जमा के रहते हैं, एकनिष्ठ एकांत में ध्यान जमा के रहते हैं। कुछ ही दिन बाद ये कांच पुका, ये जो कांच पुका बन जाता है, ये तेलेपुका था, इसका स्वरूप था तेलेपुका, लेकिन इसका ध्यान जमा इस तेलेपुका इसका स्वरूप था, पहले ही बताया, जब पकड़ के घुसा दिया अपना कुटिया में तब तेलेपुका था, तेलेपुका इसका स्वरूप है। लेकिन वो ध्यान जमाते जमाते कांच पुका का ध्यान जमाते अंतिम में डर के मारे डीप मेडिटेशन हो गया। और बाद में क्या हुआ, तेलेपुका अपना स्वरूप को छोड़ दिया और कांच पुका का स्वरूप मिल गया। देखो कैसा हैरान की बात है, ये कीड़े मकोड़े आप जानते हो ना, वो जो कैमेलियन है, कैमेलियन जानते हो, कैमेलियन जो है, ये जो गिरगिटी हम बोलते हैं, आप क्या कहते हो आप ही जानो, ये कैमेलियन जो है जब जिसी जगह में जाए उसका पहले थोड़ा मेडिटेशन करे, ध्यान जमाए, यूं समझो कि ग्रीन बुश, एक हरा भरा जगह पे वो जाना चाहता है, तो उसका पहले क्या करे, आंखें मूंद के उसका ध्यान करे, उसका बाद उसका बॉडी ग्रीन हो जाए, उसका बाद जाए, अब पता नहीं चले, कोई पकड़ेगा नहीं। आई बात समझ में। जब वो अपना अटेंशन लगाया, मेडिटेशन किया ग्रीन बुश का, तो ग्रीन हो गया और अब जाए, ऐसा नियम है। जब ये मेटेरियल जगत में, जब ये जड़ जगत में ऐसा सुंदर उदाहरण है, जब ये जड़ जगत में ऐसा आश्चर्य चीज है, तो क्यों हम विश्वास नहीं करेंगे, जो हम भगवान का भजन करते करते अटेंशन जमाते जमाते भगवान के चरण में जाएंगे। ये मेरे को ये शिक्षा दिया, जो अगर तेलेपुका कांच पुका का मेडिटेशन करते करते स्वरूप बदल गया, तो ऐसा भगवान का गंभीर, भगवान का फुल अटेंशन देके अगर ध्यान जमाओ, भगवत स्वरूप मिलेगा, जैसे उद्धव जी महाराज को मिला था, जीते जी वो कृष्ण का स्वरूप मिला, उद्धव महाराज का जीते जी कृष्ण भगवान का स्वरूप मिला। आप सोचो क्या बात है, हर हालत में संभव है, अगर मेरा अटेंशन, मेरा मेडिटेशन पक्का है, भगवान भला मेरे को फेंकेगा कैसे,
भगवान भाला मेरे को फेंकेगा कैसे, कैसे कैसा हिम्मत है भगवान का, मेरे को फेंकेंगे नहीं, वो ले लेंगे। मेरा 23 नंबर गुरु है मकड़ी, स्पाइडर, स्पाइडर मेरा महाराज। मेरा 23 नंबर गुरु, 23 नंबर गुरु है मकड़ी, स्पाइडर। एक दिन मेरे को देखा मकड़ी ने, एक नेटवर्क कर रहा है, जाल बुन रहा है, जाल बना रहा है, नेटवर्क कर रहा है। और मैंने देखा ये जो नेटवर्क बनाना है इसका बाहर से कोई शुतली फुतली नहीं लाए, बाहर का कोई इंग्रेडिएंट, बाहर से कोई मसला नहीं लाए, बाहर से कोई मसला उठा के नहीं लाए, अपना जवान से, अपना जो जवान से जो लाला है, अपना लाला है ना टायलिन, हमारा टायलिन है ये मुंह का जो लाला है, लाला से धीरे धीरे ये शुतली बनाते बनाते ये नेटवर्क बना रहे, बाहर से किसी से नहीं लाया, ये ऐसे ही अपने आप। और इसको नेटवर्क कर दिया, जब काम धंधा पूरा हो गया तब ये क्या रे, ये नेटवर्क को अपने आप खा ले, ये नेटवर्क को बनाया, खुद बनाया, पेट से मुंह से निकाला, लाला दे के सो बनाया। अब जब काम धंधा खत्म हो गया वो खोद ही उसको खा लेते हैं। ये माकरी से मैंने सीखा ठाकुर जी कितना बड़ा आश्चर्य चीज है। देखो भगवान से, भगवान को, भगवान के लिए हैं, भगवान में पूरा भगवान, जत्रो जेनो जतो जस्सो यस्मय यद यद यथा यदा कारक विभक्ति का जितना सारे केस एंडिंग है सब भगवान में समा गया। कारक विभक्ति का, कारक विभक्ति का जितना सारे केस एंडिंग है सब भगवान में समा गया, गया ना। जत्रो जेनु जतो यस्सो जस्मिन जद यद यथा यदा सारे, किस लिए, कहां से, क्यों, कब तक, कैसे, सारे जो है सब भगवान। तो मैंने महाराज ये विचार बना लिया, ठाकुर जी मेरे को ऐसा शिक्षा दिया, ये भगवान सृष्टि का जो मसला है बाहर से लाता नहीं, ये भगवान जो है सृष्टि का जो मसला है वो बाहर से लाते नहीं, खुद बे खुद अंदर से ही प्रकट करके जब ध्वंस का समय हो जाए वो सारे मिटमाट हो जाए, लय प्राप्त हो जाता है। ईश्वर खुद सृष्टि का समान है, ईश्वर के द्वारा निर्मित है, ईश्वर में है, ईश्वर से है, ये सारे जो है सब भगवान ही है, और दूसरा कोई तत्व है नहीं, सारे औद्वैगन तत्व। हाय हाय, मेरे को ये मकरी ने ये सिखाया। ऐसा इतना गुरु का बात बोलने का बाद अंतिम में ये अवधूत महाराज बोले, महाराज जी जदु महाराज मेरा ये जो खुद का जो शरीर है महाराज ध्यान देना, महाराज ध्यान देना, मेरा ये जो खुद का मेरा जो अपना शरीर है ये मेरा गुरु है। अच्छा, अपना शरीर गुरु है? हाँ, अपना शरीर गुरु है, अपना शरीर गुरु है। देखो मेरा शरीर कहाँ था, इतना देखो, इतना शिक्षा लिया, वृक्षो मत्सो पक्षी पशु हैं, ये जो शरीर है ये देखो, ये मेरा जो आत्मा है जिसको मैं कहता हूँ मैं हूँ, ये जो मैं हूँ ये मैं तो आत्मा है। और ये शरीर देखो महाराज, कर्मफल का अनुसार कभी वृक्ष जनी मिले, कभी मत्स्य जनी मिले, कभी पशु पक्षी ये कीड़े मकोड़े ये सृष्ट होता है। और भगवान इतना कीड़े मकोड़े सारा प्राणी उत्पादन सृष्टि करके फिर भी संतुष्ट नहीं हुए, अंतिम में भगवान ये मानव शरीर को सृष्टि किए तब इसका संतोष पहुंचा।
ये बाइबल में नहीं है, मैं गॉड मेक है, बोले ईश्वर ये मानव को सृष्टि किया अपना शरीर का माफी, मतलब देखने में है ये देहो गुरु है, इन्होंने मेरे को शिक्षा दिया हर वक्त मरण मौत नियतो मरणशील, और ये शरीर जो है हर वक्त मरने वाले हैं, हर हालत में ये शरीर मन शरीर को छोड़ना ही है, मैं मरने वाले हूँ, मरने वाला हूँ मैं, कभी चले जाए ठिकाना नहीं, हर हालत में ये शरीर मरणशील है, और कुत्ता बिल्ली शिगाल के द्वारा खाने वाला चीज है, मेरा शरीर अगर सही जगह से नहीं रहे